हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू विद्या गुरुकुल नर्सिंग क्लासेस। क्या आप सभी जानते हैं हिचकी क्यों आती है? क्या आपको भी लगता है जब कोई करीबी व्यक्ति हमें याद कर रहा है तब हमें हिचकी आती है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। हिचकी आने के पीछे कारण है हमारे लंग्स के नीचे स्थित डायफ्राम। डायफ्राम एक गुबुतकारी स्ट्रक्चर होता है और जब ये तेजी से कस जाता है तब हमारे लंग्स में तेजी से हवा चली जाती है, जिसके कारण वोकल कॉर्ड बंद हो जाते हैं और तेजी से हवा जाने के कारण वोकल कॉर्ड तेजी से खुलते हैं और बंद होते हैं, जिसके कारण एक साउंड प्रोड्यूस होता है जिसे हम बोलते हैं हिचकियाँ। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियो।